तो दोस्तों इस मोटर को ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पर चालू करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं इसका स्पीड काफ़ी कम है। और दोस्तों जैसे ही मैं इस कूलर मोटर को बंद करता हूँ तो इसमें खड़खड़ खड़खड़ की तेज़ आवाज़ आने लगता है। तो चलिए ऑफ़ करता हूँ। तो दोस्तों देखा कि किस तरह से इसमें बंद करने के बाद यहाँ पर खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ें आता है। तो चलिए मैं आप लोगों को दोबारा इसको चालू करता हूँ और दोबारा बंद करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने चालू कर दिया हूँ। यहाँ पर स्पीड दोस्तों पहले के मुकाबले आधे है इसमें, ठीक है। यहाँ पर बंद करता हूँ तो यहाँ पर तेज़ खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ें आता है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है बहुत कम देखने को मिलता है। दोस्तों ये जो मोटर है ना, इसमें ये जो मोटर चल रहा था तो चलते चलते इसका स्पीड आधा हो चुका है, कम हो चुका है और साथ में इसमें खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ें आना चालू हो चुका है। दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम मोटर में क्यों आ रहा है और ये प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं कंप्लीट आज के वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं इसका जो सॉफ्ट है उसको जब हम हाथ से घुमा रहे हैं तो ऐसा लग रहा है मानो इसमें स्टेट जो रोटर होता है वह लगा ही नहीं है, एकदम फ्री लग रहा है, इसमें लोड नहीं लग रहा है। तो दोस्तों आखिर इसके अंदर कारण क्या है, प्रॉब्लम क्या है, जानने के लिए हम मोटर को पहले ओपन करते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर नट बोल्ट को निकाल दिया हूँ। तो इस तरह का कैप है यहाँ पर, पहले इस कैप को निकालते हैं और इसके बाद दोस्तों हम आगे का कैप है उसको निकालेंगे और देखेंगे कि अंदर क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो सॉफ्ट है ना ये वाला, ये रोटर से ही अलग हो चुका है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम बहुत ही कम देखने को मिलता है कि रोटर इसका जो सॉफ्ट से अलग हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों रोटर अलग होने का कारण ये है कि इसका जो सॉफ्ट है ये ख़राब हो चुका है। दोस्तों एक सॉफ्ट जब घिस कर ख़राब हो जाता है तो ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो चलिए मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको इस सॉफ्ट को। तो पहले लगा कर देखते हैं इस रोटर में। तो यहाँ पर बिना ठोकर लगाए ही सॉफ्ट इस रोटर में आसानी से चला गया, क्योंकि यह इसका जो रफ होता है, सॉफ्ट के ऊपर जो रफ होता है ना, ये घिस चुका है। और क्या होता है दोस्तों कि मोटर हमारा इस रोटर को फुल स्पीड में घुमा तो रहा है लेकिन सॉफ्ट में यहाँ पर फिसलन हो रहा है, सॉफ्ट घूम रहा है लेकिन फिसल फिसल कर घूम रहा है, जिस कारण से इसका मोटर का स्पीड आधा हो चुका है, कम हो चुका है। और साथ में साउंड भी करने लगता है, क्योंकि कभी सॉफ्ट रोटर के साथ घूमता है, कभी नहीं घूमता है, फिसल फिसल कर घूमता है। तो इस कारण से इसमें खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ें आ रहा है और इसका स्पीड पहले से काफ़ी कम हो चुका है, क्योंकि रोटर तो घूम रहा है लेकिन सॉफ्ट फिसल फिसल कर घूम रहा है, कभी घूम रहा है कभी नहीं घूम रहा है, यानी कि इस तरह से स्पीड कम हो चुका है। तो यहाँ पर आपको नया सॉफ्ट लगाना पड़ेगा, लेकिन हम यहाँ पर एक जुगाड़ आपको बता रहे हैं जिसमें आप बिना सॉफ्ट को चेंज किए ही इसमें इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले यहाँ पर केरोसिन ऑयल लेना है या पेट्रोल लेना है, इसके ऊपर जो ऑयलीपन होता है उसको आपको ख़त्म करना है, इसमें जो ऑयल होता है ना उसको ख़त्म करना है। तो इसके बाद हम कपड़े से यहाँ पर साफ़ कर देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पर नया सॉफ्ट को चेंज करेंगे तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आपके पास सॉफ्ट मौजूद नहीं है या आप बिना सॉफ्ट चेंज करे ही इसको ठीक करना चाहते हैं तो ये तरीका आपके लिए है ना, लेकिन आप चाहे तो सॉफ्ट यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसका ऑयली जो पन था उसको निकाल दिया। अब इसको पहले यहाँ पर लगाते हैं, ठीक है। सॉफ्ट को रोटर में लगा लेते हैं इस तरह से। अब इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों हम फेविक्विक का यूज करेंगे, ठीक है। जी हाँ दोस्तों, आपको जो 5 रुपये वाला फेविक्विक आता है ना उस पूरे को ख़त्म कर देना इसमें। तो इसके अंदर डालेंगे दोस्तों, इससे ये होगा कि जो इसका सॉफ्ट के ऊपर जो रफ होता है वह घिस चुका है, उसकी जो गैप होगा उसके अंदर, उस गैप में ये फेविक्विक जाकर एक परत जैसा जमा हो जाएगा। और दोस्तों आपको लग रहा होगा कि भाई ये तो हीट होने के बाद या लोड में निकल जाएगा, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, क्योंकि मैंने 2-3 मोटर को ऐसे रिपेयर करके देखा हूँ और वह कम से कम 6 से साल भर हो चुका है, अभी तक चल रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आता है। तो यहाँ पर मैंने इसको फेविक्विक लगाकर 5 मिनट सुखाने के लिए छोड़ दिए थे। अब इसको हम यहाँ पर लगाएंगे और आपको टेस्ट करके दिखाएंगे। दोस्तों मैं आपको एक बार और बताना चाहूँगी कि ये जो सॉफ्ट होता है वह 60-70 रुपये में मिल जाता है, आप नए लगा लें तो अच्छा होगा। लेकिन अगर आपके पास नहीं है या आप नहीं बदलना चाहते हैं, मोटर आपका पुराना है, तो ये तरीका आपके लिए है ना। तो मैंने इसको फिट कर दिया हूँ। अब हम आपको यहाँ पर
चलाकर दिखाता हूँ चालू करके, ठीक है। तो चलिए इसमें मैं सप्लाई दे देता हूँ। यहाँ पर हमारा मोटर चालू हो चुका है। तो दोस्तों आप गौर कीजिएगा, इसका स्पीड पहले से काफ़ी बढ़ चुका है, अपने फुल स्पीड में आ चुका है। और इसको चल हम बंद करके देखते हैं कि इसमें साउंड अभी भी आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो दोस्तों आपने देखा इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है, जो खड़ खड़ की आवाज़ें आ रहा था ये नहीं आ रहा। फिर से हम चालू करते हैं तो काफ़ी स्मूथ घूम रहा है दोस्तों, इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, जो साउंड अच्छे ही साउंड आ रहा है, जो स्पीड का साउंड होता है। तो दोस्तों इस तरह से अगर आपका मोटर अचानक से स्पीड कम हो जाता है और खड़ खड़ की आवाज़ें आने लग जाता है, तो इस तरीके से खोल कर देखेंगे और उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।